टेक्निकल वीडियोस, अनबॉक्सिंग रिव्यूज और इंडियन पीपल से रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए प्रेस कीजिए इंडियन आर्मी टेक्नोलॉजी चैनल का सब्सक्राइब बटन और साथ में प्रेस कीजिए बेल आइकन, जिससे आप जुड़े रहें इंडियन आर्मी टेक्नोलॉजी चैनल के साथ। हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं विनोद, आप देख रहे हैं इंडियन आर्मी टेक्नोलॉजी। और मेरे पास एक प्रोडक्ट जिसको मैंने परचेज किया था पिछले साल, मतलब दिसंबर 2017 में, और इसका मैं आज अनबॉक्स ही मान लीजिए और रिव्यू करने वाला हूं, क्योंकि मैंने इसको एक साल यूज किया। उसके बाद मुझे लगा वीडियो इसकी एक यूट्यूब में होनी चाहिए, क्योंकि यूट्यूब में मैंने देखा तो इस प्रोडक्ट की जो वीडियो थी वो नहीं थी। तो ठीक है, ये है मार्क कंपनी का एक वॉशिंग मशीन जो है 7.5 किलोग्राम की, और मार्क बाय फ्लिपकार्ट, इसका मतलब ये फ्लिपकार्ट का ही प्रोडक्ट है। तो आगे बढ़ते हैं इसमें। तो यहाँ पे नीचे की तरफ आपको देखने के लिए मिल रहा होगा एयर मैक्स ड्राई टेक्नोलॉजी यहाँ पे इस तरफ, और उसके बाद दूसरा है यहाँ पे पावर पंच जो प्लस्टर है यहाँ पे, और तीसरा है बैलेंसिंग फ्लूइड टेक्नोलॉजी यहाँ पे, चौथा है कॉलर स्क्रबर अटैचमेंट, और लास्ट वन है यहाँ पे 5 ईयर वारंटी ऑन मोटर। तो मतलब आपको कम्प्लीटली जो भी यहाँ पे था वो मैंने बता दिया। तो ये फ्रंट साइड में था यहाँ पे, और देखते हैं दूसरी साइड में क्या है। तो साइड से कुछ इस तरह से आपको देखने के लिए मिल जाएगा ये, और मैं करता हूँ थोड़ा सा क्लोज कैमरा को यहाँ पे। तो देखते हैं इसमें स्पेशल क्या है। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा 3 वॉश प्रोग्राम, मतलब जो वॉशिंग है यहाँ पे 3 प्रोग्राम आपको अलग अलग देखने के लिए मिल जाएंगे। और ये रस्ट प्रूफ यहाँ पे बॉडी मिल जाएगी आपको, क्योंकि भाई पूरा ही प्लास्टिक का बना हुआ है, तो रस्ट प्रूफ तो कहाँ से आएगा इसमें। तो यहाँ पे सोक फर्स्ट बास फीचर यहाँ पे अलग से मिल जाएगा आपको, और मतलब धो भी सकते हो और सुखाने के दोनों फंक्शन आपको एक साथ मिल जाएंगे। यहाँ पे स्लाइडर स्विच है बटन इनलेट के लिए, और इस तरफ मैं रोटेट करूं कैमरा को तो लिंट फिल्टर मिल जाएगा यहाँ पे, और ट्रांसपेरेंट एंड ड्यूरेबल जो ABS लीड है, मतलब ऊपर से ही आप देख सकते हो। और उसके साथ में ही एक बास कंप्लीट बजर मिल जाएगा यहाँ पे, वो सब में होता है। तो ऑटो थर्मल प्रोटेक्शन जो है वो भी आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगी। और थोड़ा नीचे लेके आते हैं अभी कैमरा को, तो यहाँ पे थोड़ा क्लोज कर देते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे मार्केटेड बाय फ्लिपकार्ट इंडिया प्राइवेट लिमिटेड यहाँ पे, और मंथ ऑफ मैन्युफैक्चरर है नवंबर 2017। मैंने इसको परचेज किया था 20 दिसंबर 2017 को, तो 1 साल हो गया। कॉमन नेम है इसका सेमी ऑटोमेटिक ट्विन टब वॉशिंग मशीन। और इसका वॉल्यूम की बात करें तो 7.5 किलोग्राम जो है वॉशिंग के लिए, और 6 किलोग्राम जो है स्पिन के लिए काम करेगी। तो साइज इसका 805x475x935 mm है। तो आपको बता दिया मैंने सब कुछ यहाँ पे, इसकी लेंथ विड्थ और हाइट जो भी थी। तो नेट वेट जो है इसका 22 किलोग्राम यहाँ पे मेंशन किया गया है। पावर वोल्टेज और फ्रीक्वेंसी की बात करें तो वॉशिंग का जो है 390 वॉट है यहाँ पे, स्पिन का है 138 वॉट, और 220 से 240 वोल्ट 50 मेगाहर्ट्ज पर। और मॉडल नेम यहाँ पे मार्क सेमी ऑटोमेटिक टॉप लोड वॉशिंग मशीन 7.5 मतलब 7.5 किलोग्राम MQSA 75। नेट क्वांटिटी यहाँ पे 1 यूनिट दी गई है। 1 यूनिट में क्या क्या मिलेगा आपको, एक मेन यूनिट मिल जाएगी आपको, साथ में एक जो नंबर है यूजर मैनुअल मिल जाएगा, एक यहाँ पे इनलेट पाइप मिलेगा, एक ड्रेन होज मिल जाएगा यहाँ पे। तो उसके बाद यहाँ पे प्राइस की बात करें तो MRP यहाँ पे प्रिंटेड जो है 11,999 मतलब 11,999 है, लेकिन मुझे ये पड़ गया उस टाइम, इसका जो प्राइस था 8,500 था, तो मुझे ऑफर के साथ ये 7,999 में पड़ गया, मतलब 7,999 में। अभी इसका जो प्राइस आपको देखने के लिए मिलेगा वो 7,999 ऑनलाइन मिल जाएगा, लेकिन आप अगर सेल में इसको परचेज करोगे तो ये 6,500 तक आपको मिल जाएगा 7.5 किलोग्राम का। अगर ये सेल में नहीं परचेज करोगे तो ये लगभग 7,999 8,000 का ही पड़ेगा आपको। तो आप सेल का वेट कीजिए अगर आपको ये परचेज करना हो तो। और बाकी यहाँ पे नीचे की तरफ मॉडल जो नंबर है वही दिया गया है। और तो ये था बॉक्स के बाहर का नजारा, और बाकी दिखा देता हूँ आपको कंटेंट क्या क्या मिलते हैं इसके अंदर। तो बॉक्स को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे मिल जाएगी ये वॉशिंग मशीन जो है 7.5 किलोग्राम की, और इसमें सामने आपको एक मार्क का जो लोगो है वो दिख रहा होगा, मार्क बाय फ्लिपकार्ट। लेकिन ये लोगो जो है एक स्टिकर है एक तरह का, जिस तरह से आप स्टिकर को चिपकाते हो। तो मैं इसको निकाल के भी दिखा सकता हूँ, जिस तरह से ये है यहाँ से, तो ये इस तरह का एक स्टिकर है, मतलब नहीं जिस तरह से आप सोच रहे हो कि जैसे यहाँ पे पक्का ही स्टैंप लगा हो, तो उस तरह का लोगो ये नहीं है। तो इस यूनिट के बाद यहाँ पे क्या क्या प्रोडक्ट मिलते हैं मैं वो बता देता हूँ। एक इसके साथ मिलता है आपको यूजर मैनुअल, जिसको आप पढ़ करके यूज कर सकते हो इसको, कि क्या करना है क्या नहीं करना है आपने। और साथ में एक इनलेट पाइप,
जिसको आप मशीन में पानी डालने के लिए यूज कर सकते हो। और लास्ट वन है, इसके साथ एक होज पाइप होती है जो बैक साइड में होती है, इसको दिखा देता हूँ अभी। तो ये है इसका होज पाइप जो इसके साथ कनेक्ट हो रखा है, और ये यहाँ से रिमूव नहीं होगा, ये यहाँ पे परमानेंटली लगा हुआ है। और इसको कर दिया यहाँ पे सेट। और साथ में इसके ये है एक कॉर्ड जो हम सॉकेट में यूज करेंगे। ये कॉर्ड यहाँ भी पहुंच सकती है वैसे यहाँ तक, तो इसको आप यहाँ पे लगा सकते हो। और बाकी यहाँ पे देखने के लिए आपको ऊपर की तरफ मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑफ ऑल मार्क का जो निशान है, लोगो है, आपको दिख जाएगा। ट्विन टब वॉशिंग मशीन यहाँ पे मॉडल जो नेम है इसका या मॉडल नंबर है MQS A75 7.5 किलोग्राम। और कैपेसिटी की बात करूं तो 7.5 किलोग्राम बॉस का है, और स्पिन का जो इसका है 6.0 किलोग्राम। और बॉटल लेवल है इसका 70 लीटर जो मैक्सिमम है, और मिनिमम है 46 लीटर। और सप्लाई जो है इसकी 230 वोल्ट AC, और इनपुट जो पावर है इसकी बॉसिंग की है 390 वॉट की, स्पिन की 138 वॉट। और साइज यहाँ पे मैंने पहले बता दिया आपको। वाटर प्रूफ जो क्लास है इसकी IPX4 है, और नेट वेट जो है 22 किलोग्राम है, मेड इन इंडिया का है यहाँ पे। और ये वायरिंग का डायग्राम दिया गया है, बाई चांस कोई भी तार आपकी इधर उधर हो जाए तो उस हिसाब से आप इसको सेट कर सकते हो, जल जाए कट जाए कुछ भी हो जाए तो उस हिसाब से आप इसको सेट कर सकते हो। यहाँ पे इस तरह से रेड कलर दिया है, येलो कलर दिया, पिंक दिया है, बजर दिया है, ब्लू, इस तरह से व्हाइट, ऑरेंज, तो इन सबको आप चेक कर सकते हो इजीली। और मैं करूँ अगर ऊपर की तरफ की बात, तो यहाँ पे आपको ट्रांसपेरेंट मिल जाएंगे ये, आप इससे अंदर की तरफ भी देख सकते हो, और अच्छी तरह से आपको देखने के लिए मिल रहा होगा। यहाँ पे कलर एकदम मौसम है, इस तरफ भी है, ये बॉसिंग का है और ये स्पिन का है, और बाकी बटन ऊपर की तरफ दिए गए हैं। अगर मैं इसकी बात करूं तो ये है बॉसिंग कवर, आप इसको ओपन कर सकते हो, उसके बाद अपने जो कपड़े वगैरह इसमें डाल सकते हो, उसके बाद इसको दोबारा से ओपन कर सकते हो। और इस तरफ की बात करूं तो ये है स्पिन ड्रायर जो कवर होता है हमारा, वो ये हो गया। और इसके बाद जो है ये है सेफ्टी कवर 2, इस तरफ आपको दिख रहा होगा। और इसके बाद अंदर की तरफ आप देखेंगे तो यहाँ पे ये है स्पिन ड्रायर जो बास्केट होती है, वो है यहाँ पे जो रोटेट होती हुई दिख रही है आपको। और इसके अंदर ये दिया गया है नीचे, इसको कर देते हैं बंद। तो दोस्तों यहाँ पे जो बॉसिंग वाला है सिस्टम यहाँ पे आप देखने के लिए मिल रहे होंगे आपको, जो नीचे ये दिख रहे हैं, ये हो गया। तो ये है वो पावरफुल क्लस्टर जिसके बारे में बात कर रहा था स्टार्टिंग में। और यहाँ पे आपको दो चीजें देखने के लिए मिलेंगी, यहाँ पे एक रोटेशन फिल्टर सी है और एक ओवरफ्लो फिल्टर भी है, यहाँ पे आपको दिख रहे होंगे यहाँ पे। तो ये था इसकी तरफ कुछ जो अंदर में था। और अभी चलते हैं ऊपर, इनके जो स्विचेस हैं, बटन हैं। तो ये फर्स्ट ऑफ ऑल जो ऑप्शन आपको ऊपर ये है, फर्स्ट जो वाटर इनलेट यहाँ लिखा हुआ है, तो यहाँ से आप जो है वाटर को जो इनलेट कर सकते हो। तो यहाँ पे दो ऑप्शन है, फर्स्ट है वॉशिंग के लिए, तो ये हो गया वॉश के लिए। अगर आपने कपड़े साफ करने तो उसके लिए आप यहाँ से जब वाटर इनलेट करते हो, मतलब पानी अंदर डालोगे पाइप के थ्रू, तो उसके लिए है ये। अगर आप इसको करोगे इस तरफ स्पिन के लिए, तो ये स्पिन के लिए आपका दूसरी तरफ जहाँ पे आपने कपड़े सुखाने हैं या उनको पानी से निकालना है, तो वहाँ पे ये पानी चला जाएगा। तो इसको आप पहले सेंटर में रखें। अगर आपको धो रहे हो कपड़े तो इस तरफ करें, और अगर आप कपड़ों को पानी से निकाल रहे हो तो इस तरफ करना है आपने। और ये इस तरफ जो हमारे पास बॉक्स था उसके अंदर चला जाएगा पानी। तो यहाँ पे जो आपको फर्स्ट बटन दिख रहा होगा, ये है आपके जो कपड़े हैं, वहाँ पे आपने इनको सोक करना है या वॉशिंग करना है या रिंसिंग जो भी करना है, तो उसके लिए दिया गया है कि जो टाइमर है आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो। जैसे यहाँ पे लास्ट जो है 35 मिनट तक है, तो एक साउंड आपको सुनाई दे रहा होगा। लास्ट में जब ये 5 मिनट से ऊपर आ जाएगा इस तरफ, तो एक अलग से साउंड यहाँ पे शुरू करेगा, जिस तरह से बजर है। मैंने इसको अभी ऑन नहीं किया है तो इसलिए बजर नहीं बज रहा है फिलहाल। तो ये बजर बजना शुरू हो जाएगा और ये अपने आप ऑफ हो जाएगा। और इसके बाद जो नेक्स्ट है, यहाँ पे अगला जो बटन है, यहाँ पे आपको वॉश सिलेक्टर दिख रहा होगा। ये टाइमर हो गया हमारा, तो कितना टाइम रखना है, 5 से लेकर 35 मिनट तक का टाइमर था इसमें। और ये है वॉश सिलेक्टर यहाँ पे कि आपके जो कपड़े हैं कम गंदे हैं या मतलब थोड़े गंदे हैं या ज्यादा गंदे हैं, तो यहाँ पे लिखा हुआ पहले से जेंटल लिखा हुआ है, नॉर्मल लिखा हुआ है, स्ट्रॉन्ग लिखा हुआ है। तो आपने इसको रोटेट करना है, तो मतलब यहाँ तक रोटेट कर दो, इस तरफ रोटेट नहीं करना है। जो आपको एक सिल्वर कलर की दिख रही होगी लाइनिंग, इस सब में आपने ध्यान नहीं रखना है। और ये नॉर्मल के लिए है और ये स्ट्रॉन्ग के लिए है। अगर ज्यादा गंदे आपके कपड़े हैं तो उसके लिए ये है, तो इसके नीचे आपने इसको नहीं लेके आना है। और उसके बाद जो नेक्स्ट है यहाँ पे वॉशिंग्स मतलब ड्रेन सेलेक्टर,
जब आपने कपड़े साफ कर रहे हो तो इस जो वॉश रिंस वाला ऑप्शन यहाँ पे दिख रहा होगा आपको, आपने इसके ऊपर रखना है। लेकिन जैसे ही आपने टब का जो पानी है उसको खाली करना हो तो आप इसको इस तरफ कर दीजिए और जो टब में जो पानी होगा वो जो है ड्रेन के थ्रू निकल जाएगा बाहर की तरफ। और ये रहा लास्ट वन ऑप्शन हमारे पास जो है स्पिन टाइमर। तो स्पिन टाइमर की मैं बात करूँ यहाँ पे तो डिजायर्ड जो इसमें टाइम पहले से सेट कर रखा है वो है 5 मिनट का। तो 5 मिनट से ज़्यादा इसको ना घुमाएं क्योंकि इसके बाद ये टूट सकता है, तो आपकी थोड़ी सी प्रॉब्लम हो जाएगी। तो इसका जो मैक्सिमम लिमिट है वो 5 मिनट है और इसके बाद आप इसको नहीं घुमा सकते हो। और जब तक तो वैसे भी आपके कपड़े अच्छी तरह से सूख जाएंगे। तो ध्यान रखने वाली बात ये है दोस्तों यहाँ पे कि अगर आप वॉशिंग कर रहे हो तो आपके पास 7.5 किलोग्राम से ज़्यादा जो है यहाँ पे नहीं होना चाहिए वेट। और इस तरफ अगर मैं बात करूँ स्पिन की तो इस तरफ आपके पास 6 किलोग्राम से ज़्यादा जो है नहीं होना चाहिए। तो मैं इस प्रोडक्ट की बात करूं दोस्तों तो कुल मिला के जिस प्राइस में ये मिला था मुझे 1 साल पहले, तो उस प्राइस में तो मतलब सैमसंग हो चाहे एलजी वगैरह हो तो वो मुझे 12,000 से ऊपर ही दे रहे थे 7.5 किलोग्राम मशीन का। लेकिन ये उस टाइम 8,000 में पड़ गई। लेकिन अभी अगर आप इसको परचेज करना चाहते हैं तो प्लीज़ ऑफर के टाइम ही परचेज करें। बिग बिलियन डे जो सेल होती है उसमें या अभी कोई भी जो सेल आती है उनमें चेक करते रहें प्राइस। जब इसका प्राइस 6,599 तक आ जाए, 6,500 आ जाए तो उस टाइम इसको आप परचेज कर लीजिए आराम से, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। लेकिन एक और बात है कि आपकी जो फैमिली मेम्बर्स हैं वो 4 से ज़्यादा हो तो कुल मिला के उनके लिए अच्छा है। और इसमें एक लास्ट फंक्शन जो है मैं उसके बारे में बता देता हूँ आपको। जो लास्ट है इसमें वो है यहाँ पे टायर दिए गए हैं ताकि आप इसको एक जगह से दूसरी जगह आराम से ले जा सकते हो। तो यहाँ पे 4 टायर्स दिए गए हैं, नीचे देख सकते हो आप। यहाँ पे भी 2 इस तरफ हैं और 2 इस तरफ हैं, तो आपको देखने के लिए मिल गए होंगे। ये इसकी वजह से क्या है कि आपको थोड़ा सा नॉइस ज्यादा लगेगा जब आप स्पिन कर रहे हो क्लोथिंग, तो उस टाइम ये साउंड थोड़ा ज्यादा क्रिएट करेगा। और अगर दोस्तों मैं इसकी बात करूं कुल मिला के तो आप एक टाइम में वॉश भी कर सकते हो, स्पिन भी कर सकते हो। तो इस तरह के ऑप्शन इसमें आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। और कुल मिला के अगर मैं इसकी प्राइस की बात करूं या इसकी वर्किंग जो प्रोसेस की बात करूं तो कुल मिला के ये मतलब मैं इसको पॉइंट दूंगा 5 आउट ऑफ 4। कुल मिला के अच्छा ही है। वैसे 4.5 से ऊपर भी दे सकता हूँ, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है इसमें। कोई दूसरी हो सकता है कोई इससे भी बढ़िया मशीन हो जिस प्राइस रेंज में मिल जाए आपको। तो ठीक है दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो करें लाइक, साथ में करें शेयर। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।